भारतीय लड़की बैग लेकर एरोप्लेन से कूद जाती है क्योंकि उसे पता चलता है कि बैग में पाकिस्तान के आतंकवादियों ने बम छुपाया है। लेकिन लड़की जल्दी में पैराशूट लगाना भूल जाती है। तभी आसमान में उड़ती एक बड़ी चील उसे देख लेती है और उसे अपने घोंसले की ओर उठा ले जाती है। वहां से लड़की को नीचे एक खूबसूरत झरना दिखाई देता है। लड़की हिम्मत जुटाकर बैग को झरने में फेंक देती है। अगले ही पल जोरदार धमाका होता है। लड़की डर के मारे रोने लगती है। लेकिन आप सबने इस बहादुर लड़की के लिए अब तक लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।